محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين برلي وأولاد علي صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين برأة الشفاء وريه رحمة للعالمين وأمير المؤمنين وسيدة النساء العالمين وآئمة الطاهرين باغازي بلندر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين سورة فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العلي العظيم. ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور تین دفعہ سورہ اخلاص بانی مجلس کے تمام مرحومین جملہ مومنین اور مومنات بالخصوص شہداء عزاداری امام حسین علیہ السلام کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العلي العظيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على المهيمن على رسله والخاتمة لأوصيائه والشافعة إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف الأبي القاسم محمد الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وهو قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أجمعين اللہ نے ہماری ہدایت کے تمام اسباب فراہم کیے یہی وجہ ہے کہ اس نے ہمارے تک ہدایت کو حجت بنا کر بھیجا حجت یعنی نعمت کاملہ کہ جس کے اندر کوئی کمی بیشی نہ رہے لہٰذا ہمارے اوپر لازم کیا ہے اس بات کو سمجھانے کے لیے صرف ایک چھوٹے سے واقعے سے آغاز کروں گی کہ کہتے ہیں کہ ایک شخص تھا جس کی دو بیویاں تھیں ایک بیوی جوان اور دوسری بیوی بوڑھی اس کی عادت یہ تھی کہ وہ جوان بیوی کے پاس ایک دن رہتا اور ایک دن بوڑھی بیوی کے پاس رہتا جوان بیوی چاہتی تھی کہ اس کا شوہر اس کی طرح جوان نظر آئے جبکہ بوڑھی یہ چاہتی تھی کہ اس کا شوہر اس جیسا بزرگ نظر آئے لہٰذا جب وہ بوڑھی بیوی کے پاس جاتا تو اس کی عادت یہ تھی کہ اس کے سر کے جب بالوں کو دیکھتی تو اس کے سر کے سارے کالے بال نکال دیتی تاکہ سفید زیادہ ہو جائیں اور جب سفید زیادہ ہو جائیں گے تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا وہ شخص اس جیسا بوڑھا دکھنے لگے گا اور جب وہ جوان بیوی کے پاس جاتا تو جوان بیوی جو ہے وہ اس کے سر کے سفید بال نکال دیتی کیوں تاکہ اس کے سر میں زیادہ کالے بال رہیں اس طرح سے کیا ہوتا کہ وہ چاہتی کہ وہ زیادہ جوان دکھے ایک انسان جس کے سر کے کوئی سفید بال نکالے اور کوئی اس کے کالے بال نکالے سر انجام کو کیا ہوگا اس کے سر پر بال ہی نہیں رہیں گے لہٰذا ہمیں بھی اپنے لیے اس بات کا تعین کرنا ضروری ہے کہ ہم بڑھاپے میں ہیں یا جوانی میں ہیں ہم دین میں ہیں یا دنیا میں ہیں
अगर हम चाहेंगे कि हम लोग सरकशी भी करते रहें और नाफरमानी भी करते रहें, दुनिया में भी रहें और आखिरत भी मिल जाए, हो नहीं सकता। अगर हम चाहें कि हम सिर्फ आखिरत की फ़िक्र में रहें और दुनिया भी आ जाए, ये हो नहीं सकता। लिहाजा हमें मुतय्यन करना है, अपने अंदर तवाज़ुन लेकर आने की ज़रूरत है। और आज का दिन जो मखसूस है इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वजह से, ये एक ऐसा दिन है कि जो हमें खुदा की रज़ा से जोड़ता है, अल्लाह की मर्ज़ी से जोड़ता है। मेरे आका इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप फरमाते हैं कि मैंने अपने जद रसूल अल्लाह से ये सुना, मैंने अपने वालिद, और फिर इसी तरह करते हुए ये सिलसिला नबी खुदा तक लेकर जाते हैं। आप फरमाते हैं मैंने अपने जद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम अजमईन, आपके बारे में सुना कि जब रसूल अल्लाह मस्जिद में थे तो लोगों ने देखा कि एक नौजवान है जो आया है मस्जिद में, और वो तेज़ी से नमाज अदा करके जल्दी से अपनी दुकान पर चला गया, अपने कारोबार पर चला गया। लोगों ने कहा कि या रसूल अल्लाह, काश ये शख्स जितनी जल्दी जितनी तेज़ी से अपनी दुकान की फ़िक्र में गया है, काश इसी तरह से ये शख्स अपनी आखिरत की फ़िक्र में भी रहता। देखिए अब मेरे नबी ने क्या जवाब दिया। ये नबुवत और इमामत का सिलसिला है। वो जिनको अल्लाह ने ज़मीन और आसमान का इल्म दे रखा है, वो कैसे गुनाहगारों या बंदों या मासीयतकारों या फिर जो तलब खैर रखने वाले हैं उनके साथ चलते हैं। आपने फरमाया, ए शख्स जिसने कहा कि काश ये दुनिया की तरफ, दीन की तरफ इतने ही शौक़ से आता जैसे ये अपने दुनिया के काम यानी दुकान की जानिब गया है, आपने फरमाया, ए शख्स इस बात पर, उसकी इस खूबी पर नज़र करो कि वो अल्लाह की बंदगी को अदा करने के लिए मस्जिद में आया है, उसने नमाज को तर्क नहीं किया। अगर कोई नमाजी, मेरे नबी ने क्या फरमाया, अगर कोई नमाजी आखिरी सफ में भी आकर अल्लाह की बंदगी करता है तो वो खुदा के नज़दीक उसका बंदा है। हमारी नज़र उसके उस अमल साले, उसकी उस नेकी पर कि वो नमाज के लिए मस्जिद में दाखिल हुआ है, उस पर होनी चाहिए, इस बात पर नहीं कि वो आखिरी सफ में आया है। ये मेरा और आपका काम नहीं है कि हम ये देखें कि कौन पहली सफ़ वाला है और कौन आखिरी सफ़ वाला है। आयतुल्ला तबातबाई अपने उस्ताद हुसैन काजी के बारे में क्या फरमाते हैं। आयतुल्लाह हुसैन काजी आयतुल्लाह तबातबाई के उस्ताद हैं। आयतुल्लाह तबातबाई कौन हैं, जिन्होंने तफसीर अलमीज़ान लिखी है, और उस तफसीर अलमीज़ान के बारे में क्या कहा जाता है कि ये एक इल्हामी तफसीर है, इल्हामी तफसीर है। लिहाजा अल्लामा तबातबाई के उस्ताद आयतुल्लाह काजी कहते हैं कि हम जब अल्लाह की दरगाह में हाजिर होते हैं तो हम अपने आप को गुनाहगार समझ कर दाखिल होते हाजिर होते हैं, हम अपने आप को मासीयतकार समझ कर दाखिल होते हैं। यहाँ तक कि जब वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में थे तो कहते हैं आयतुल्लाह काजी ने शदीद गिरिया किया। आपसे पूछा गिरिया क्यों कर रहे हैं, फरमाते हैं कि मैंने हर नमाज, नजफ़ में रहते थे आयतुल्लाह काजी, फरमाते हैं कि मैंने हर नमाज नजफ़ अशरफ में हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम में अदा की है, लेकिन मुझे यकीन नहीं कि मेरी ये नमाज़ें कबूल हैं या नहीं, मेरी ये नमाज़ें मकबूल हैं या नहीं। लिहाजा जो अल्लाह का बंदा है उसकी फ़िक्र क्या है, उसकी सोच क्या है कि मैं अपने आमाल की कबूलियत पर नज़र करूँ। और जो अल्लाह का सबसे गुनाहगार अबतर बंदा है वो क्या है, वो है कि जो नमाज की सफ़ में खड़े आखिरी इंसान पर नज़र कर रहा होता है। परवरदिगार हमें उन लोगों में होने से बचाए कि जो दूसरों के आमाल की बुराइयों को देखकर अपने गुनाह का जवाज़ बनाते हैं। मेरे मौला फरमाते हैं कि मेरे जद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई नमाजी नमाज को अंजाम देने के लिए आखिरी सफ़ में भी आकर खड़ा हो गया है तो उसकी इस बंदगी पर नज़र करो, उसकी इस इबादत पर नज़र करो। और फिर उसके बाद नबी खुदा ने फरमाया कि अगर ये अपनी दुकान में इसलिए गया है कि ये ज़रिया मुआश के लिए अपनी दुनिया को कमाए तो फरमाया ये मोहताजी से निजात के लिए गया है तो इसमें सवाब है, अगर ये अपनी दुनिया के लिए गया है इसमें सवाब है, अगर अपने बच्चों की और माँ बाप की कफालत के लिए गया है तो ये इसका
जिहाद है। खुदावंद करीम हमें उन लोगों में से करार ना दे, उन अफराद में से करार ना दे जो दूसरों की ख़ताओं को देखकर अपने गुनाह का जवाज बनाते हैं, अपने गुनाह के लिए रास्ते बनाते हैं। बस आज इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस दिन हमारे लिए एक ही ज़ात इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, आप जानते हैं आपका नाम क्या है, इमाम रज़ा का नाम क्या है, अली। आप सिलसिले इमामत के अली हैं, अली यानी बुजुर्गवारी वाला, बुलंदी वाला, रिफ़त वाला, जिसको खुदावंदे करीम ने अजमत अता कर रखी है। और जो ऐसी बुजुर्गवारी और अजमत वाला है उसको लक़ब क्या दिया गया है, रिज़ा, रिज़न बेक़ज़ा ही, राज़ी हो जो अल्लाह की क़ज़ा पे। या अय्यतुहन नफ्सुल मुत्मइन्ना इरजई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया, कि अल्लाह जिससे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी हो, दोनों हदूद अपनी जाने। जब कोई राज़िया भी हो और मर्ज़िया भी हो, यानी अल्लाह भी उससे राज़ी और वो भी अल्लाह से राज़ी हो, तो क्या बनता है, रज़ा। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात के, जिसमें हम वाज़ह तौर पर देखते हैं कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुदा की मशीयत का, अल्लाह की रज़ा का वो खूबसूरत नमूना है कि आपके सामने पहली चीज़ जो आपको बाकी आइम्मा से मुमताज़, बाकी आइम्मा में अनमोल करती है, वो ये कि आपने अपने वतन को तर्क करके गयार देर से मुराद ये कि गैर अरब, जितने भी हमारे आइम्मा रहे हैं वो अरब या इराक़ में रहे हैं या फिर अरबिस्तान में, हिजाज़ में रहे हैं, आप सब जानते हैं सऊदी, अभी उसे सऊदी अरब कहा जाता है या फिर इराक़ कहा जाता है, ये मुख्तसर सा सरज़मीन का खित्ता था, ज़मीन का खित्ता था जहाँ अहलुल बैत ने अपना वक्त गुजारा है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तुलानी तर सफ़र किया, और जो तुलानी सफ़र किया है उस सफ़र के नतीजे में आपने फारस में, तूस में, ऐसी जगह पर अपना डेरा, या यूं कहें कि अपनी इमामत को मनवाया है जहाँ पर आसपास आपका कोई साथी, आपका कोई हमवतन, आपका कोई हमदर्द नहीं था, पहली चीज़। दूसरा इख्तिसास जो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है वो ये कि आप वाहिद इमाम हैं जो वली अहदी के मकाम पर लाए गए, और आपने अपनी इस वली अहदी को अपने लिए सबसे खूबसूरत असलहा बनाया, मैं इसके ऊपर भी रोशनी डालूंगी। फिर उसके बाद आपका जो खासा है, आप अक्सर जब इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर सलाम भेजते हैं तो हम उनकी किस एक खसलत पर, जिस पर सलाम भेजते हैं, वो क्या है, अस्सलामु अलैका या गरीब अल गुरबा, कि आप गरीब अल गुरबा किस हवाले से हैं, क्योंकि आप अपने वतन में, वतन से दूर करके एक ऐसी जगह पर रखे गए कि आपका कोई साथी और कोई हमदर्द न था। साथी और हमदर्द न था किस माना में, इस माना में कि आप जिस मकाम पर थे वहाँ आपकी तस्कीन के लिए, आपकी हमराही के लिए ना आपकी जौजा, ना आपकी दुख्तर, ना ही आपकी हमशीरा आपके साथ, तन्हाई का आलम आपका ये था कि कोई हमदर्द, कोई मुनिस व अनीस नहीं था, और जो अफराद आपके साथ मिलते वो नज़रबंदी के आलम में थे। और फिर उसके बाद सबसे ज़्यादा मनाजरे, सबसे ज़्यादा अभास, बहसें जिस हस्ती ने की वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। और तिब रज़ा हम सब में मशहूर व मारूफ है, जो आपकी ज़ात से मखसूस है, जिसमें आपका कोई हमसर, कोई हमपल्ला नहीं है, जिसको आपने उस ज़माने में आपने जो चीज़ें लोगों को तालीम दी हैं, आज तक गर्चे साइंस बहुत तरक्की कर गई, इंसान सूरज पर पहुँच गया, लेकिन इल्म इमाम रज़ा के सामने इंसान घुटने टेकने पर मजबूर हो जाता है। तारीख़ गवाह है, आपने हिजरत की, जितनी भी हिजरतें थी वो मक्का से मदीना या कूफा या बगदाद या काजमैन या सामर्रा की थी, लेकिन इमाम रज़ा ने तूस की जानिब सफ़र किया, और किस हालत और किस किस कैफियत में किया है, तारीख़ कहती है। आप अपने घर में थे, नमाज अंजाम दे रहे थे, दर हाल ही के आप नमाज में थे, कुछ अफराद जो मामूनुर रशीद, हारूनुर रशीद का जो बेटा था, जो ज़ाहरी तौर पर एक अच्छी शोहरत रखता था, हकीम था,
बहुत ज़्यादा इल्म वाला था, जिसको कुरान हिफ्ज़ था, 6,000 से ज़्यादा अहादीस उसने हिफ्ज़ कर रखी थी। कहते हैं कि मामून और रशीद ने अपने चीलों को भेजा और कहा कि इमाम जहाँ जिस कैफियत में हो उन्हें उस कैफियत में लेकर लाया जाए। और फिर इमाम की जो सवारी लाई गई है, देखिए यहीं से अंदाज़ा हो जाता है कि अल्लाह ने उन अपना कैसा मीनारा नूर करार दिया है, कि वो जिसके पास ताकत है, जिसके पास पैसा है, जिसके पास सिपाह है, लश्कर है, जिसके पास माले दुनिया मौजूद है और वो अपने माले दुनिया की बदौलत बहुत सों को खरीद भी सकता है, यानी फिरौन जैसी ताकत भी उसके पास हो, सुलेमान जैसी सल्तनत भी उसके पास हो, फिर भी वो एक हस्ती के सामने अपने आप को कमज़ोर महसूस करता है, कमज़ोर महसूस करता है। इसीलिए उसने कहा इमाम रज़ा जिस हालत में, जिस कैफियत में हो उन्हें मेरे पास लाया जाए। लिहाजा इमाम को लाया गया, इमाम नमाज़ पढ़ रहे थे, आपके तन पर एक सफ़ेद कुर्ता था, आपको इजाज़त ना दी गई कि आप अपने कुर्ते को तब्दील करते, और फिर उसके बाद दो महमिलें या दो कारवान सजाए गए, एक का रुख शर्क की जानिब, दूसरे का रुख गर्ब की जानिब किया गया, ताकि जो आपके वतन वाले हैं, जो आपके मुहिब हैं, जो आपके साथी हैं, किसी को खबर ना हो कि इमाम रज़ा को कहाँ ले गए हैं। या अल्लाह, देखिए चाहते क्या हैं, मकसद क्या है इमाम रज़ा को, हम क्यों गरीब अल गुरबा कहते हैं कि आपके चाहने वाले आपसे जुदा कर दिए जाएं। समझ में आता है ना कि इमाम मूसा काजिम की 14 साल कैद क्या है। इमाम मूसा काजिम ने जो कैदो बंद में वक्त गुजारा वो किस तन्हाई की बुनियाद पर है? अगर कोई उसका इनकार करता है तो इसके बारे में तारीख में बताए कि दो जानिब इमाम के लश्कर ले जाए गए ताकि शिया आपके चाहने वाले, आपके मुहिबीन, आपसे कस्ब करने वाले आपके पीछे ना आ सकें, एक का रुख शर्क की जानिब, दूसरे का रुख गर्ब की जानिब, बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शंस में इमाम के दो कारवान भेज दिए गए। चाहने वाले इस बात पर परेशान थे कि हमारे इमाम का, इमाम की जो मंजिल है वो उस जानिब है या उसके बिल्कुल बरअक्स दूसरी जानिब है। लिहाजा इमाम को तूस ले जाया गया। जब आप तूस में गए हैं तो देखिए एक बात, ख्वातीन की मजलिस है, हम सब जानते हैं कि हमारा बहुत दिल होता है कि हम अपने वक्त के इमाम के साथ अपने किरदार को इवैल्यूएट करें, हम देखें कि हमारा इमाम के साथ क्या रुख, हमारा क्या मकाम है। इमाम रज़ा अलैहि सलातु वस्सलाम अपने दयार, अपने वतन से दयार गैर में गए। नयाबत इमाम रज़ा की किसने की है? इमाम रज़ा की वारिस कौन बनी है? जनाबे फ़ातिमा मासूमा, जिनका नाम फ़ातिमा है लेकिन वो वारिस इमाम रज़ा बनकर अपने शहर में, शहर बगदाद, शहर मदीना में इमाम रज़ा अलैहि सलातु वस्सलाम की जगह लोगों में दो काम करती हैं, एक दीन का शऊर, फ़काहत, आगही बांटती हैं, और दूसरा इमाम की गैबत का एहसास दिलाती हैं। जनाबे फ़ातिमा मासूमा, जिनका मरकत आज कौम में मौजूद है और बहुत सारे लोग आपके उस मरकत से फैज़ हासिल कर रहे हैं, आप इस बात पर लोगों की तवज्जो मबजूल करवाती हैं कि इमाम का ना होना, इमाम का मुसाफिर बन जाना, इमाम का जगह को छोड़कर किसी और जगह चला जाना हमारे ऊपर गिरा होना चाहिए, हमारे लिए इमाम की दूरी आसान नहीं होनी चाहिए। इसीलिए आप मुसलसल इमाम के ज़िक्र में रहती, इमाम की याद में रहती, यहाँ तक कि आपने फ़रमाया वल्लाह मैं कभी भी उस जगह पर नहीं जी सकती जहाँ मेरे इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे की ज़ियारत ना हो। इसीलिए आपने बगदाद छोड़ा, आपने मदीना तर्क किया, आप सुए तूस आईं, और आप सब जानते हैं कि जब आप कुम में आई हैं तो वहीं पर ही आपने 16 दिन बीमारी की हालत में गुजारे हैं और आपकी वहीं पर शहादत भी या रहलत भी हो जाती है। इमाम रज़ा के वारिस वतन में जनाबे फ़ातिमा मासूमा हैं। और एक छोटी सी बात मैं बयान करती चलूं कि जनाबे फ़ातिमा मासूमा, मैंने ख़ुद भी कौम से पढ़ा है, मैंने कौम में बीबी के मरकत से, एहसान है बीबी का हमारे ऊपर, मुंह में ज़बान थी बोलना नहीं आता था, माँ बाप ने नहीं सिखाया, जनाबे मासूमा कौम ने हमें बोलना सिखाया है। बात वो नहीं होती कि इंसान सिर्फ अपने ख्यालात का इजहार करे, बोलने से मुराद ये होता है कि आप बात करें तो किसी का भला हो जाए। हमारे पास जहन थे लेकिन हमारे जहन सही और गलत की शनाख्त करने की ताकत नहीं रखते थे,
जनाब मासूमाए कौम की अता है कि हमें इस बात की समझ दी है कि हलाल और हराम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को गुजारें। हमारे पास इतनी ताकत नहीं थी कि हम अपने हवास खमसा, अपने मुख्तसर से हवास को लेकर अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले करें। ये तो इल्म अहलुल बैत जो दामन जनाब मासूमाए कौम से अता होता है, उसकी बरकत है कि बहुत सारे लोग, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, बहुत सारे उलमा, बहुत सारे फुकहा, दानिश्वर आज कौम की सरजमीन से निकलकर बहुत सारी जगहों पर पूरी दुनिया में मासूमाए कौम के मुहिब्बीन का वो एक जाल फैला हुआ है कि वो लोगों तक हिदायत को पहुंचाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। बस जनाब मासूमाए कौम जो हैं वो इस तरह जनाब मरअशी नजफ़ी, आप जानते हैं कि इस वक्त कौम की सबसे बड़ी लाइब्रेरी, जो एक ज़माने में दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी होती थी, वो लाइब्रेरी जिन्होंने कायम की वो मरअशी नजफ़ी। मरअशी नजफ़ी सैयद थे और उन्होंने बार बार हरम में, हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम में जाकर दुआ की और फरमाया कि ए मेरे आका, सैयद हैं आप खुद, आप अमीरुल मोमिनीन से दुआ करते फरमाते हैं, मेरे आका मुझे मेरी जद्दा जनाब फातिमतु जहरा की कब्र दिखाई, मैं बेताब हूँ कि अपनी माँ की कब्र की ज़्यारत करूँ। अमीरुल मोमिनीन ने ख्वाब में फरमाया कि अगर मैं अपनी माँ जनाब फातिमतु जहरा की कब्र की ज़्यारत करना चाहते हो तो कुम जाओ, वहाँ पर जो कब्र है मासूमाए कुम की, फ़ातिमा मासूमा की, वो वैसी है जैसे जनाब फातिमतु जहरा की कब्र है। यानी जो जन्नतुल बकी जाए और उसके दिल को तस्कीन ना आए वो कौम चला जाए, जो जन्नतुल बकी की गुरबत को देखे और जलालत और अजमत जनाब फातिमा तो जहरा सलामुल्ला अलैहा का एहसास करना चाहे तो वो कौम आ जाए, जो देखे कि सरजमीन बकी में अहलुल बैत कितने मजलूम हैं वो उनकी मजलूमियत पर अश्क बहाना चाहे तो वो कौम चला जाए। लिहाजा जनाब मासूमाए कौम का जो मरकद है, जो आपका हरम है, वो आज भी चाहने वालों के लिए ऐसा मकाम है जैसे जनाब फ़ातिमतुज़्ज़हरा का। जनाब फ़ातिमतुज़्ज़हरा ने रसूल अल्लाह के बाद उनकी नयाबत और उनके ना होने, उनकी गैबत, उनकी विरासत का ज़िम्मा लिया था। इसी तरह हज़रत मासूमाए कौम, हज़रत फ़ातिमा मासूमा ने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की गैर मौजूदगी में उनकी नयाबत का दामन थामा था। लिहाजा रिवायत क्या कहती है कि जनाब मासूमाए कौम ने अपने सफ़र का आगाज़ किया, आपने कौम में पहुँच कर कुछ अय्याम के लिए क़याम किया और फिर आपकी वहीं पर ही रहलत हो जाती है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जो मुसाफिर भी हैं, जो गरीब भी हैं, जो तन्हा भी हैं और नरगए आदा में, आपको मज़लूम नहीं, देखिए इमाम रज़ा का सबसे बड़ा इम्तिहान, आपके इब्तिला क्या था कि जो मज़लूम बनकर नहीं बल्कि उन्हें वली अहद बनाकर चारों जानिब से लोगों की नज़र में रखा जाता है और कहा जाता है कि जैसे मामून और रशीद है वैसे ही इमाम रज़ा हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। किस तरह से हक, हक के सामने बातिल, कितनी सियासत मक्कारी, चालाकी और साजिश की तरह आता है। यहाँ तक कि रिवायत कहती है कि मामून और रशीद ने जब ये एक तासुर दिया कि इमाम रज़ा और वो ख़ुद अब्बासी खलीफ़ा एक पेज पर हैं, एक जैसे हैं, उन दोनों के फ़ैसले, उनकी हुकूमत, उनकी सल्तनत, सारी चीज़ें एक हैं, लिहाजा जो इमाम रज़ा से मोहब्बत करता है वो मामून और रशीद से भी मोहब्बत करे, जो मामून और रशीद अब्बासी खलीफ़ा के पास आता है उसका अल्टीमेटली जो फ़ायदा है वो इमाम रज़ा को जा रहा है। अब ये एक तासुर है जो देने की कोशिश की गई, लेकिन फिर भी तारीख लिखती है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम नज़रबंदी में थे, वली अहदी आपको ज़ाहिरन दे दी गई थी, आपके ऊपर चार जवानिब से जासूसों को रखा गया ताकि ये देखा जाए कि इमाम किसी के साथ, जिन जिन के साथ मिलना जुलना कर रहे हैं उसके नतीजे में किसी बगावत का या किसी खुरूज का या किसी क़याम का आगाज़ ना करें। ये बात हुई लेकिन क्या देखा, तारीख गवाह है कि मामून रशीद ने देखा कि लोगों का इज्तिहाम, लोगों का रश इमाम रज़ा के पास ज़्यादा है और उसके अपने पास कम है, जबकि उसके पास माल है, जबकि उसके पास दौलत है, जबकि उसके पास ताकत और सल्तनत है। लिहाजा उसने कहा कि मैं किस तरह से लोगों को इस बात का एहसास दिलाऊं कि इमाम रज़ा मेरे साथ हैं, इमाम रज़ा में और मुझ में कोई फ़र्क नहीं है। लिहाजा उसको किसी ने मशवरा दिया, कहा कि जो
ईद-ए-फितर की नमाज है, इमाम रज़ा से कहो कि वो नमाज़ पढ़ाएं। एक नमाज हो जाएगी, लोग जो हैं वो नमाज़ पढ़ लेंगे इमाम रज़ा के पीछे, एक दीन का काम भी उनसे हो जाएगा, और फिर उसके बाद ये भी होगा कि कोई दुनिया के मामलात में या सल्तनत के मामलात में उनको कोई इन्फ्लुएंस या उनका कोई असर व रसूख नहीं बैठेगा। इस बात को मामून रशीद ने पसंद किया और कहा कि इमाम रज़ा अलैहि सलातु वस्सलाम से कहा जाए कि वो नमाज के लिए, नमाज ईद के लिए वो तशरीफ़ लाएँ और वो लोगों को नमाज ईद पढ़ाएँ। कहते हैं कि जब इमाम रज़ा से ये कहा गया, आपने सिर्फ एक कंडीशन रखी, आपने फरमाया कि मैं नमाज ईद के लिए जो जाऊँगा वो मैं ऐसे जाऊँगा जैसे मेरे जद नमाज ईद पढ़ाया करते थे। कहा जैसे रसूल अल्लाह पढ़ाते थे, नमाज ईद ही तो है, चंद रकात नमाज है, पढ़ा ली जाएगी और फौरन ख़त्म हो जाएगी, लोगों के जहन से बात निकल जाएगी। लिहाजा इमाम रज़ा ने जब सुना कि आपको रसूल अल्लाह की तरह अपने घर से निकलकर नमाज ईद पढ़ाने की इजाज़त दे दी, तो कहते हैं कि ईद उल फितर माह रमज़ान की ईद के बाद इमाम रज़ा अपने घर से सफ़ेद रंग का लिबास पहने हुए, सर पर वैसे ही आपने सब्ज़ अमामा रखा जैसे नबी खुदा रखते थे, हाथ में आपने असा पकड़ी और आप अपने घर से पा पयादा निकले। तरीक़ा क्या था? एक नारे तकबीर था जो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने बुलंद किया। आपने फरमाया अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जब इमाम रज़ा नारे तकबीर बुलंद करते थे तो कहते हैं उस नारे तकबीर की तासीर और उसकी हैबत ऐसी थी कि जो शख्स जहां जैसी कैफियत में था वो दीवाना वार इमाम के साथ मुलहक हो गया, वो इमाम से जुड़ गया, वो इमाम के पीछे पीछे चलने लगा, यहां तक कि जब तक नमाज के मकाम तक इमाम रज़ा पहुंचे पूरे शहर के लोग इमाम के पीछे थे, इमाम के साथ थे। और इतना लोगों का जमे गफ़ीर जमा हो गया कि जाकर किसी ने मामून रशीद से, खलीफा बासी से ये कहा कि हमने तो चाहा था कि लोगों के ऊपर एक तासुर, एक इम्प्रेशन डेवलप किया जाए कि इमाम रज़ा बस नमाज़ पढ़ा रहे हैं, लेकिन इससे तो लोग इमाम रज़ा के पीछे जौक दर जौक चले आ रहे हैं और उनकी पॉपुलैरिटी में एक बहुत बड़ा इजाफा हो रहा है। इसके लिए अभी कोई इकदाम करना है तो करो, वरना वक्त गुजर जाएगा। जब मामून रशीद ने देखा कि मकसद ये था कि सिर्फ ऊपर ऊपर से इमाम को एक असर दे दिया जाए, लेकिन ये तो दिलों पर राज करते हैं, ये तो लोगों को अपनी जानिब जल्ब करते हैं, खींचते हैं, लोग इनके बग़ैर रहने का तसव्वुर। लिहाजा मामून रशीद अब्बासी खलीफा ने हुक्म दिया और कहा इमाम रज़ा से कहो पलट आए, हम नमाज अदा करेंगे, हम नमाज की जमात नमाज की इमामत करवाएंगे। देखिए एक नारा तकबीर इमाम रज़ा के दिन, अगर आपने कुछ याद रखना है तो ये याद रखिए कि मेरे मौला इमाम रज़ा गरीबुल गरबा दयार गैर में यक्का तन्हा, कोई हमदर्द नहीं, कोई मुआविन नहीं, लेकिन अल्लाह का साथ है, लेकिन अल्लाह पर ईमान और यकीन है। और अल्लाहु अकबर, एक तकबीर ने वो काम किया कि जो बड़े से बड़ा लश्कर ना कर सका। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने दरबार यजीद में क्या किया था? इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने दरबार यजीद में एक ही फ़र्ज़ अंजाम दिया था कि वहाँ आपने अल्लाह का नाम बुलंद किया था। आप जानते हैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने जब खुतबा दिया आपने फ़रमाया अना इब्नु मक्का व मना, अना इब्नु ज़मज़म व सफ़ा, अना इब्नु हज्जा व लबा, अना इब्नु मन ताफ़ा व सआ, अना इब्नु मन सल्ला बिही मलाइकतुस समा, अना इब्नु सिदरतिल मुंतहा। जब मेरे मौला सैयदुस साजिदीन ने फरमाया था मैं मक्का व मना का फ़र्जंद हूँ, मैं ज़मज़म व सफ़ा का बेटा हूँ, मैं उसका बेटा हूँ जिसने हज किया, जिसने तवाफ़ किया, जिसने लब्बैक कही, मैं उसका बेटा हूँ जिसके ऊपर आसमान के मलाइका सलाम भेजते हैं, तो यजीद जिस पर खुदा की अल्लाह के मलाइका के लानत बेशुमार हो, उस यजीद ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन की आपके खुतबे को रोकने के लिए क्या किया? उसने कहा आज़ान कही जाए ताकि क्या हो, इमाम का खुतबा रुक जाए। खुदा क्या कहता है कुरान में, इदा मकरू मकर अल्लाह, अगर तुम खुदा के ख़िलाफ़
खुदा के खिलाफ कुछ करते हो तो अल्लाह उस चीज़ को तुम्हारे खिलाफ करता है। यजीद जो चाहता था कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन के नाम को खामोश करे, क्या हुआ क्या हुआ? उसने अल्लाह के नाम का सहारा लेकर अल्लाह के नाम को बुलंद, यानी आवाज़ उसकी बुलंद करके हक़ की आवाज़ को दबाना चाहा, तो खुदावंद करीम ने क्या किया? अल्लाह ने ज़बान इमाम ज़ैनुल आबिदीन से अपनी बुज़ुर्गवारी को जारी किया और यजीद को आज तक लोगों की ज़बान पर एक गाली बना कर रखा है ना। आज अगर कोई यजीद को अच्छा कहता है तो क्या आपके दिल में उसके लिए एहतराम पैदा होता है? आपको लगता है कि ये आपका ज़मीर ज़िंदा है और आपके अंदर ईमान ज़िंदा है? नहीं, आप इसलिए यजीद के ऊपर लानत करते हैं क्योंकि वो अल्लाह के नज़दीक नापसंदीदा है। और अगर आप यजीद के क्या की इज़्ज़त और एहतराम करने वाले हैं तो इसका मतलब क्या है कि आप अल्लाह के नज़दीक नापसंदीदा हैं। ये तो एक ऐसी वाज़ह सी निशानी है कि जिसका मीनारा हमने शाम में देखा कि मेरे मौला ने अकेले हैं ना इमाम ज़ैनुल आबिदीन, कोई साथी है इमाम का, कोई हमराह है इमाम का, कोई लश्कर है इमाम का, मद्द मुकाबिल कौन है? तीन बर आज़मों पर हुकूमत करने वाला यजीद इब्ने मुआविया इब्ने अबी सुफियान, ऐसा कि जिसकी ताकत सबसे बड़ी है, लेकिन एक ज़ैनुल आबिदीन के सामने कुछ ना कर सका। जब मुअज्जिन ने कहा अशहदु अल्ला इला अल्लाहु अकबर, तो आपने जवाब दिया और आपने फरमाया कि शाहिद अभी शारी व दमी व लहमी व बसरी, इस बात पर मेरा खून, मेरा गोश्त, मेरा बाल बाल गवाही देता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह ही मेरा माबूद है। लिहाजा एक अल्लाह पर ईमान, एक अल्लाह की ज़ात के ऊपर अपना यकीन रखना, आप इत्मीनान रखिए, आप इत्मीनान रखिए, आपका अल्लाह पर ईमान आपको सरफराज व सरबुलंद करेगा। और जो बातिल है अल्लाह उसके लिए कहता है इदा मकरू मकर अल्लाह जा अल हक वज़हक अल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका, हक आकर रहेगा, बातिल ने मिटना है, बातिल के नसीब में ही रुसवाई लिखी हुई है। खुदावंदे करीम साहिबान ईमान को क्या कहता है? ला तहिनु वला तहजनु अंतुमुल अअलाउन इन कुंतुम मुमिनीन, तुम गम ना करो, अकेला ना समझो, तुम ही सरबुलंद होगे अगर तुम ईमान के साथ बाकी रहे। इमाम रज़ा अकेले हैं लेकिन वो अल्लाह के ज़िक्र को अपनी ज़बान पर जारी और सारी रखते हैं। नतीजा क्या होता है? एक नारा तकबीर की ललकार, एक पुकार, एक शआर, एक नारा, एक ज़बान से निकला हुआ ये जुमला इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सरफराज करता है। और वो जो इमाम के मुकाबले में अपनी ताकत, अपनी फ़ौज, अपनी सिपाह, अपने दौलत और जाहो हशम व मकाम दुनिया को लेकर बैठा है, वो रुस्वा व जलील हो जाता है। सरंजाम तारीख क्या लिखती है कि मामूनुर रशीद तस्लीम करता है, कहता है मैं क्या करूँ, किस तरह से इमाम रज़ा को लोगों के नज़रों में रुस्वा करूँ। लिहाजा वो मनाजरे रखता है, जितने भी मनाजरे रखे मेरे इमाम ज़फ़र व इकबाल के साथ सरबुलंद और कामयाब उन मनाजरों से बातिल को रुसवा करते हैं, यहाँ तक कि वो कहता है कि मैं किस तरह से अपनी इज़्ज़त को बचाऊँ, अपनी ताकत को बचाऊँ। तो उसको एक ही मशवरा दिया जाता है और ख़ुद भी इस नतीजे पर पहुँचता है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जीने का हक़ ले लिया जाए, आपको शहीद कर दिया जाए। लिहाजा वो अंगूरों के खोशे में जहर डालकर, अंगूरों के दानों में जहर डालकर अपने सामने रखता है और कहता है अपने कासिद से कि इमाम रज़ा को बुलाया जाए। इमाम रज़ा का जो ग़ुलाम है अबा सल्त, वो बयान करता है, कहता है कि मैं इमाम रज़ा के साथ बैठा था कि इमाम के खिदमत में मामून उर रशीद का ग़ुलाम आया और उसने कहा कि आपको खलीफा ने बुलाया है। इमाम ने जब ये सुना तो आपने अबा सल्त से कहा, ए अबा सल्त, ये मेरी मामून उर रशीद से आखिरी मुलाकात होगी, इसके बाद ये मुझसे जीने का हक़ ले लेगा। अगर मैं वापस आऊँ और मेरे कंधे पर अबा हो तो जानना खैरियत है, लेकिन अगर मेरे कंधे पर अबा ना हो तो जान लेना कि मैं इस दुनिया में चंद दिनों का मेहमान हूँ। लिहाजा अबा सल्फ कहते हैं मैंने कभी भी ना देखा था, मैंने कभी भी ना देखा था कि किस तरह इमाम एक तन्हा बेकस मुजाहिद की तरह
आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाते हुए रदन बेकदा ही व तस्लीमन ले अम्री कहते हुए दरबारे मामून रशीद की जानिब गए। जब इमाम वहाँ तशरीफ़ लेकर गए तो कहते हैं आपके सामने अंगूर के चंद खोशे रखे हुए थे। जब अंगूर के उन खोशों को इमाम ने देखा, मामून रशीद ने कहा आप तनावुल कीजिए। जो जहर आलूद थे वो इमाम के सामने रखे और जो जहर से पाक थे उन्हें मामून खुद खा के कहने लगा कि घबराइए नहीं, ये सालिम है। इमाम ने उनमें से चंद खोशों को खाया, अपनी जगह से उठना चाहा। मामून रशीद ने कहा आप कहाँ जा रहे हैं? तो इमाम ने जवाब दिया, फरमाया कि मैं वहीं जा रहा हूँ जहाँ तुमने भेजने का इरादा किया है। मामून रशीद ने जब ये सुना तो वो जान गया कि गरचे ये अपनी ज़बान से किसी को नुकसान नहीं पहुँचाते, लेकिन इमाम रज़ा हर बात का इल्म रखते हैं। मेरे मौला इमाम रज़ा अपनी जगह से उठे, जब हुजरे में पहुँचे हैं तो आपका ग़ुलाम, आपके ग़ुलाम जनाब अबा सल्फ़ कहते हैं कि मैंने देखा कि इमाम के शाने पर अबा नहीं थी, आपके पेशानी पर माथे पर पसीना चमक रहा था। आप बिस्तर पर आ गए, मैंने कहा मौला खैर हो? आपने फरमाया रिदन बेकदाही व तस्लीमन ले अम्रे, इस हुजरे के तमाम दरवाज़ों को बंद कर दो। कहता है मैंने सारे दरवाजे बंद किए, मैंने देखा मेरे मौला जब बिस्तर पर आकर लेटे हैं आपका चेहरा कभी जर्द होता है कभी सब्ज होता है, आपकी पेशानी पर पसीना चमकता है। मैं गिरिया करने लगा। एक दफ़ा मैंने देखा कि मेरे मौला की हालत मुतगैर हुई और इसी दौरान एक नौजवान उस घर के अंदर, उस हुजरे के अंदर दाखिल हुआ। मैंने पूछा है नौजवान सारे दरवाजे बंद आप कैसे दाखिल हुए? तो उन्होंने जवाब दिया और कहा कि मैं इमाम रज़ा का फ़र्जंद इमाम मोहम्मद जवाद हूँ। मैं जान गया एक इमाम दूसरे इमाम की आगोश में जान देता है, एक इमाम की तदफीन के लिए दूसरा इमाम आता है, एक इमाम को गुस्ल देने के लिए दूसरा इमाम आता है। लिहाजा मैं पीछे हट गया, इमाम जवाद ने इमाम रज़ा को अपनी आगोश में लिया। दोनों जब गले लगे तो ऐसे रोए कि लगता था जैसे याकूब को यूसुफ मिल गया है, ऐसे लगता था जैसे अली अकबर को बाबा मिल गए। शदीद गिरिया किया, इमाम ने तमाम अमानते इमामत इमाम जवाद के सुपुर्द की और तमाम असरार उनके सीने में मुंतकिल किए और उसके बाद कलमा अपनी ज़बान पर जारी किया, गवाही दी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलल्लाह, अशहदु अन्ना अलीयन वलीयल्लाह, अल-कुरआनुल हक वन-नारुल हक वल-मलाइकतुल हक वल-जन्नतुल हक। एक एक गवाही जब कामिल हो गई, रूह कफस अब्बली से परवास कर गई, इमाम मोहम्मद जवाद यतीम हुए। अबा सल्त कहते कि मुझे इमाम जवाद ने हुक्म दिया, कहा साथ वाले कमरे में एक तश्त और तश्त के साथ कुछ पानी रखा है, उसको हाजिर किया जाए, मैं अपने बाबा को अपने हाथों से गुस्ल दूंगा, कफन पहनाऊंगा, मैं कहूंगी है मेरे मौला इमाम जवाद आपने बड़ा नसीब पाया, अपने गरीब उल गुरबा आका के जसद को गुस्ल दिया, उसे कफन पहनाया, मेरी जान कुर्बान करबला के उस जवाब बेटे इमाम जैनुल आबदीन पर जिन्होंने 3 दिन तक बेगौरव कफन लाशों को सरजमीन करबला की विरासत में रखा, और 3 दिन के बाद जो तशरीफ लाए। कबीला बनी असद वाले नकल करते कहते कि 3 दिन के बाद, 3 दिन के बाद जब इमाम जैनुल आबिदीन तदफीन के लिए आए तो बहुत देर कब्रे हुसैन पर बैठे बहुत देर कब्रे हुसैन में बैठे रहे, गिरिया करते रहे। हमने पूछा गिरिया क्यों करते रहे? फरमाया आदाब दफन मैयत ये है कि जब मैयत को कब्र में लिटा दिया जाए तो उसके उसके शाने को हिलाकर उसे तलकीन करते, लेकिन मेरे बाबा का पामा लाशा मेरे बाबा
लेकिन हाय शाम गरीबो, 100 घोड़े जो दौड़े पर माते मैंने वो जख्मी शाना थामा। आदाबे दफन मैयत ये है कि चेहरे पर खाक डाली जाए और विदा की जाए, लेकिन जब मैंने अपने बाबा के चेहरे पर खाक डालना चाहो, हाय वो बेसर लाशा, हाय वो बेसर लाशा, मैं खाक कैसे डालता। मैंने सूखी रगों पर, मैंने कटी हुई रगों पर खाक डाल कर कहा, ए बाबा माफ करना, जवां बेटा आदाबे दफन भी ना पूरे कर सका। अला लानतुल्लाहि अलल कौमि ज़ालिमीन व सअलम अल्लज़ीना ज़लमू अय्यामुल क़लब यन्क़लिब। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। اللهم ادخل على اهل القبور السرور، اللهم اغن كل فقير، اللهم اشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك وغير سوء حالنا من حسن حالك وأغننا من الفقر، أمين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين.